की कोशिश कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अमन चैन को छीनने वाले लोग हैं। कैराना से पलायन का मुद्दा उछला है। कैराना से नाहिद हसन को टिकट मिला है। इस लिस्ट के माध्यम से एक चीज मैं से कहना भूल गई। जिस व्यक्ति को उन्होंने प्रत्याशी बनाने का काम किया है वो ऑलरेडी बहुत सारे मुकदमे में वंचित है और जेल में है, लेकिन उसको ही